हमें आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ रिंग लाइट की। फिर अनबॉक्सिंग करते हैं। देख लिए मैंने आप ऐसे। चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। ये अनबॉक्सिंग पहले क्या मिलता है देखते हैं। पहले लाइट मिली है, पहले लाइट मिली, दूसरे में स्टैंड साइड में एडप्टर ये यहाँ पे ये हो गया। आप कुछ नहीं है, ये कुछ काम करनी है। अब चलो शुरू करते हैं। पहले असेंबल कर लेना भाईजान। ना बड़ा है ये, देखिए ये। अब पहले डॉक्टर लगा दे, वैसा आया डॉक्टर। और ये इनको असेंबल करने के लिए आपको असेंबल करने के बाद मिलते हैं। ये असेंबल हो गया, देखिए आराम से है ना। ये रही, ये लेकिन पंखा नहीं है। ये देखिए ये हो गया। अब आपको इसका पीस चालू करके दिखाते हैं। आपको चालू करके मिलते हैं। ये देखिए ये अब आपको इसका लाइट दिखाते हैं। पहले बत्तियाँ बंद कर दो। ये हो गई, ये देखिए इसका ये चालू हो गया, ये चालू हो गया। इसको दबाएंगे, ये देखिए पर्पल के बाद दोनों ही काला और गुलाबी पजामा और फिर ये हरी में लिपटी फिरोजी और नीले। अब हम दबाएंगे ये वाला बटन, बीच वाला ये वाला कलर आ जाएगा ऑरेंज। अब ये वाला दबाएंगे, ब्लू आ जाएगा। अब ये दबाएंगे, वापस ऑरेंज आ जाएगा। फिर ऐसे होता रहेगा। 3 कलर है इसमें, कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए आपको मेरा फेस नहीं दिख रहा होगा। अगर आपको रिंग लाइट अच्छी लगे तो कमेंट में यस या नो लिखना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।